अस्सलाम-वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? होप आप खैरियत से हो। वेलकम अगेन टू माय यूट्यूब चैनल ऑफ ArizAzeemVlogs। आज ये स्पेशल वीडियो है फॉर 100 सब्स। तो मैं आपको सबसे पहले अपना 100 सब्स के प्लान सिखा दूँ। ये देख, जैसे मैंने वादा किया था वैसे मैंने 100 के पूरे कर दिए। और ये देख सकते हैं मैंने इस बार 100 के लिए से ज़्यादा 100 का तो ये लगाया था ना प्लान। और उसके बाद ये भी उगना शुरू हो गया है। बिल्ली ने फुल कोशिश की इसको तबाह करने की, लेकिन अब मैंने इस बार 150 नहीं 130 तक की तैयारी कर ली। तो ये दो नए लिए भी मैंने, जो कि 110, 120, 130, 140, 150 इन तीन में पौधे लगाने शुरू हो गए। ये भी देखें, ये मेरे डैड ने कल लगाया था और ये ऑलमोस्ट हो गया तैयार। चलो इसके साथ ही हम मंडी जिस चीज़ के लिए वीडियो बना रहा हूँ मैं, अब मंडी चलते हैं जैसा वादा किया था ना आप लोगों को। तो उससे पहले बिफोर गोइंग टू मंडी आई हैव टू टेल यू समथिंग। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? होप आप खैरियत से हो। तो जिस तरह आप लोगों ने देख ही लिया होगा, जैसे कि मैंने प्लांट्स लगा दिए हैं, 100 की भी तैयारी हो गई है, 100 से भी ज़्यादा हो गए हैं। और अब हम आपको कुछ ऐसे तरीके बताएंगे कि आप लोगों को मंडी, जब सही से बात है मैंने वादा पूरा, आप लोगों ने मेरा वादा पूरा किया 100 सब्सक्राइबर का, मुझे 100 की वीडियो बनानी चाहिए। तो ये है आपकी 700 सब्सक्राइबर स्पेशल वीडियो फॉर द मंडी। मुझे फिर से बोला था मंडी को, और हम चलते हैं। लेट्स गो। ओए ज़बान नहीं चढ़। तुम बड़ा बड़ा नहीं करते? एक इंटरनेट पे फेमस बकरा तो बड़ा बड़ा करता है, तुम क्यों नहीं करते? बड़ा तुम करते हो? ठीक है, आप कैटल फार्म आप लोग ज़रूर आएँ। वैसे तो आप लोग तकरीबन मैंने जितना दिखा सकता मैं दिखा दिया। ये पूरा था, आपकी हवा चल रही होगी, काफ़ी मेरी आवाज़ कम आ रही होगी। हेलो, लेकिन उसके बावजूद पूरा रिकॉर्ड हो गया। अब हम अपनी गाड़ी की तरफ जा रहे हैं। और थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग इट फुली। आई विल सी यू गाइस इन द नेक्स्ट वीडियो। और ऐसे ही ब्लॉग्स आते रहेंगे इंशाल्लाह ताला। आज बहुत इन्जॉय किया भाई।